So hello students, today we will be discussing obviously of the motion chapter, equations of motion and how do these get derived, है ना, उनके derivations के बारे में देखेंगे, ठीक है, so let's get started, derivation by the graphical method, उसके पहले just a quick recap of what is acceleration, ठीक है, तो acceleration क्या है, now what we tend to observe कि like at 10 a.m. and at 10 a.m. I have a velocity of 40 meters per second, right, clear, now at 10 a.m. 10 minutes have passed, hai na, 10 minutes have passed, what I notice that my velocity, which was now 40 meters per second, has become 60 meters per second. How much? 60 meters per second. So we can see the time changed and so the velocity also changed, right? So acceleration is change, final minus initial. Change is always final minus initial. It can never be initial minus final. Change is always final minus initial. अभी फाइनल माइनस इनिशियल से मतलब कि 40 से 60 पहुंचा, ये मींस द चेंज इज पॉजिटिव, मींस द वेलोसिटी हैज इंक्रीज्ड इन 10 मिनट्स. नो, ऐसा भी हो सकता था कि 10 एएम पे ये 40 मीटर पर सेकंड ही लेते हैं, 40 मीटर पर सेकंड था और 10 में इट चेंज टू 20 मीटर पर सेकंड, ऐसा भी हो सकता था. तो यहां भी तो चेंज हुआ, चेंज मतलब 40 तो नहीं रहा ना, 20 हो गया, तो चेंज तो हुआ. अभी चेंज कितना हुआ, तो चेंज इज नेगेटिव, बिकॉज चेंज हमेशा क्या होता है, फाइनल माइनस इनिशियल. द फाइनल वेलोसिटी इज लेसर देन द इनिशियल, ऑब्वियसली ये क्या होगा, फाइनल माइनस इनिशियल. इज इट क्लियर, ठीक है, तो यहां पर क्लियर है ये बात, बस इतना ही तो है, ठीक है, तो यही तो है. तो वेन एवर विल फाइंड द वेलोसिटी हैज चेंज्ड, एक्सेलरेशन क्या होगा, फाइनल वेलोसिटी माइनस इनिशियल वेलोसिटी, है ना, चेंज हुआ, बट चेंज कितने देर में हुआ, time taken for the change to happen, that should come in the denominator. Time taken for change to happen, that should come in what, in the denominator, ठीक है, तो ये हो जाएगा acceleration. Acceleration is the rate of, not rate of velocity, rate of change of velocity, the change that happens वो कितने time में हुआ. अगर velocity change नहीं होता है, अगर ये 40 रहता, 40 से टाइम चेंज होने के बाद 40 ही रहता, तो चेंज क्या हो गया, चेंज जीरो. सो व्हेन देयर इज नो चेंज इन वेलोसिटी, एक्सीलरेशन इज व्हाट, जीरो. नो चेंज मींस नो एक्सीलरेशन, ठीक है, इफ देयर इज अ चेंज इन वेलोसिटी मींस देयर इज एक्सीलरेशन. इज इट क्लियर, ओके, नाउ what does the change mean? Now we can understand with the help of chocolates. At 9 a.m. you had 20 chocolates. At 10 a.m. now you have 25 chocolates. Hai na? So obviously you gained. So number of chocolates increased. So this is what you call that positive change. But at the same time, 9 a.m. you had 20 chocolates. But at 10 a.m. you have 15. You must have ate it, 5 chocolates. So the number of chocolates decreased and the change is thus negative. So this is negative change. I think it is clear, hai na? Okay. Now what is retardation? The change can be, change in velocity can be positive also. Change in velocity can be negative also. Right? Clear? So if change is negative,
if change is negative, then the term is not called as acceleration, but it is called as retardation. Okay, it is called as retardation. And do remember, acceleration velocity से निकल कर आ रहा है. किससे निकल के आ रहा है? Velocity से. तो क्योंकि velocity vector quantity है, तो acceleration भी क्या होगा? Vector. और vector के ऊपर हम ये arrow बनाते हैं. V के ऊपर ये arrow मतलब ये क्या बता रहा है? Final. V is denoted for denotion for final velocity, है ना? And U for initial velocity. So is it clear? है ना? Final velocity और ये initial velocity. है ना? T तो time है. Clear है? So अगर मेरा जो velocity है वो 40 meter per second से 20 meter per second हुआ, तो change कैसे हुआ? Negative change हुआ. तो मेरा acceleration कैसे निकलेगा? 20 minus 40 by time taken. Acceleration equal to minus 20. Time taken, let's say 2 seconds. The acceleration is minus 10 meter per second square. अभी इस पर discuss कर लेते हैं कि acceleration का unit क्या होता है, है ना? देखिए ध्यान से. एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है चेंज इन वेलोसिटी. तो अगर ये 5 मीटर पर सेकंड है, ये 2 मीटर पर सेकंड है, तो ये भी यूनिट क्या आएगा? वेलोसिटी माइनस वेलोसिटी, वेलोसिटी ही आएगा, तो मीटर पर सेकंड यूनिट हो गया. अभी टाइम का यूनिट क्या है? सेकंड, है ना? ये दोनों ऐसा यूनिट है, तो यहां पे क्या आ जाएगा? मीटर पर सेकंड. मेन डिवीजन यहां पे है, डिवीजन इज सेम एज मल्टीप्लिकेशन बाय रेसिप्रोकल, सो 1/s. तो यूनिट क्या हो जाएगा? मीटर पर सेकंड स्क्वायर. एक्सीलरेशन का यूनिट क्या हो जाएगा? मीटर पर सेकंड स्क्वायर. इज इट क्लियर? तो यही है रिटार्डेशन, है ना? रिटार्डेशन नेगेटिव होगा, है ना, तो रिटार्डेशन होगा. पॉजिटिव होगा तो एक्सीलरेशन होगा. लेकिन रिटार्डेशन का भी यूनिट वही होगा मीटर पर सेकंड स्क्वायर, एक्सीलरेशन का भी यूनिट वही होगा मीटर पर सेकंड स्क्वायर. क्यों? क्योंकि वेलोसिटी का यूनिट क्या होता है? मीटर पर सेकंड. और टाइम का यूनिट क्या होता है? सेकंड. तो मीटर पर सेकंड डिवाइड बाय सेकंड, मीटर पर सेकंड स्क्वायर. क्लियर हो गई बात? ठीक है. अब हम लोग बात कर रहे हैं यूनिफॉर्म एक्सीलरेशन और नॉन यूनिफॉर्म एक्सीलरेशन की. तो हम लोग देखे थे यूनिफॉर्म, जो यूनिफॉर्म डिस्टेंस ट्रेवल्ड, यूनिफॉर्म मोशन भी देखे थे. तो उसी तरह से यूनिफॉर्म एक्सीलरेटेड मोशन भी होता है. यूनिफॉर्मली एक्सीलरेटेड मोशन क्या होता है? देखिए, एक्सीलरेशन हो रहा है मतलब कि चेंज हो रहा है ना? यहां पे देखिए टाइम है, ये है ना, ये है मेरा टाइम और ये मेरा वेलोसिटी. टाइम था जीरो, कितना है? जीरो. टाइम चेंज हुआ 10, कितना है? 2. टाइम कितना है? 20. कितना हुआ वेलोसिटी? तो वेलोसिटी में चेंज तो हो रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है. 0 से 2 हो रहा है, 2 से 4 हो रहा है, 4 से 6, 6 से 8, 8 से 10, 10 से 12. ये ऐसे ऐसे टाइम बदल रहा है, वेलोसिटी भी बदल रहा है. ठीक है, बदल रहा है. लेकिन एक बात, यहां से टाइम कितना चेंज हुआ? 10 सेकंड. यहां से यहां टाइम कितना चेंज हुआ? 10 सेकंड. यहां से यहां टाइम कितना चेंज हुआ? 10 सेकंड. यहां से यहां कितना चेंज हुआ? 10 सेकंड, है ना? टाइम सब जगह सेम चेंज हुआ, बट यहां से वेलोसिटी कितना चेंज हुआ? 2. यहां से यहां कितना चेंज हुआ? 2. यहां से अगेन 2. यहां से 2. यहां से भी 2 और यहां से भी 2. सो इक्वल चेंज इन वेलोसिटी इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम. Equal changes of velocity in equal interval of time. Change होगा, तभी तो acceleration होगा. लेकिन कैसा change? Equal time interval अगर है, जो कि यहाँ पे 10-10 second का है, तो उसमें velocity का भी change equal होना चाहिए. हर 10 second में velocity जो है वो कितना से बढ़ रहा है? 2 meter per second से. तो ये क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा uniformly accelerated motion. Clear हो गई बात?
ये कहलाएगा यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। और अगर आप एक्सेलरेशन निकालना चाहे बिटवीन पॉइंट ए एंड पॉइंट बी, तो वेलोसिटी एट पॉइंट बी कितना है, 2 मीटर पर सेकेंड। वेलोसिटी एट पॉइंट ए कितना है, 0 मीटर पर सेकेंड। चेंज इन वेलोसिटी कितना है, 2 मीटर पर सेकेंड। एक्सेलरेशन कितना होगा, क्योंकि टाइम चाहिए ना, टाइम कितना लगा, 10 सेकेंड्स। एक्सेलरेशन इक्वल टू वी बी माइनस वी ए फाइनल माइनस इनिशियल ऑलवेज बाय टाइम टेकन, तो कितना जाएगा एक्सेलरेशन, 2 मीटर पर सेकेंड बाय 10। कितना जाएगा, 0.2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। क्लियर हो गई बात, क्लियर है इतना, बस यही तो करना है, डन। तो बस यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन यही है, क्लियर है, समझ में आ गई बात, ओके। नाउ हम लोग आते हैं नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन पे। अभी नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का क्या मतलब है, नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन मतलब बॉडी अंडरगोज अनइक्वल चेंजेस ऑफ वेलोसिटी इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम। अब यहां पे अगर देखिए आप, है ना, तो यहां से यहां का टाइम कितना चेंज हुआ, 10। टाइम कितना चेंज हुआ, 10 सेकेंड। टाइम कितना चेंज हुआ, 10, है ना, टाइम 10 चेंज हो रहा है, बट कितना चेंज हुआ, 5। यहां पे कितना चेंज हुआ, 1। यहां चेंज हुआ था 5, यहां चेंज हुआ 1, यहां कितना चेंज हुआ, 2, यहां कितना चेंज हुआ, 8, यहां कितना चेंज हुआ, यहां पे तो चेंज उल्टा ही हो गया, डिक्रीज हो गया है, सो यहां पे चेंज है -10, यहां पे कितना हुआ, -2। सो द चेंज यू कैन सी, है ना, तो यहां पे चेंज अलग अलग हो रहा है, टाइम इंटरवल सेम है, यहां भी 10, यहां भी 10, तो टाइम इंटरवल सेम है ना, टाइम इंटरवल इक्वल है, बट अनइक्वल क्या है, चेंज इन वेलोसिटी, तो ये क्या कहलाएगा, नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, एंड द मोशन इज कॉल्ड एज नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन, ठीक है। चलिए अब हम लोग यहां पे आते हैं, ये है वेलोसिटी टाइम ग्राफ। व्हाट इज वेलोसिटी टाइम ग्राफ, है ना, अगर हम वेलोसिटी को, है ना, ग्राफ जानते हैं, उसमें एक वाई एक्सिस होता है, एक एक्स एक्सिस होता है, तो वेलोसिटी को हम लोग वाई एक्सिस पे प्लॉट करें और टाइम को एक्स एक्सिस पे प्लॉट करें, तो द ग्राफ प्लॉटेड, है ना, विल बी कॉल्ड एज वेलोसिटी टाइम ग्राफ, ठीक है। चलिए कुछ नहीं है, बस देखते हैं क्या है। तो यहां पे वेलोसिटी दिया हुआ है, टाइम दिया हुआ है, जब टाइम 0 सेकंड था तो वेलोसिटी है 0 मीटर पर सेकंड, तो हम लोग को पता है ना ये क्या है, इसको हम लोग वाई पे प्लॉट कर रहे हैं और इसको कहां प्लॉट कर रहे हैं, एक्स पे। तो चलिए कोऑर्डिनेट बनाते हैं, कोऑर्डिनेट पता है ना, पहले एक्स को लिखते हैं ना, है ना, कोऑर्डिनेट पहले लिखते हैं, पहले एक्स फिर आता है वाई। तो टाइम है मेरा एक्स, तो पहले 0 फिर 0, उसी तरह जब 1 सेकंड था तो वेलोसिटी, तो पहले क्या लिखेंगे, 1, 2, यहां पे क्या लिखेंगे, 2, 4, यहां पे क्या होगा, 3, 6 होगा, 4, 8, 5, 10 और 6, 12, ठीक है। तो यहां पे आप ये भी देख रहे हैं कि ये टाइम कितना, 1, 1, चेंज कितना हो रहा है, 1 सेकंड का चेंज है टाइम। इसमें कितना चेंज हो रहा है, 0 से 2 हुआ, 2, 2 से 4 हुआ, 2, 4 से 6 हुआ, 2, 6 से 8 हुआ, 2, 8 से 10 हुआ, 2, 10 से 12 हुआ, 2। सो इक्वल टाइम इंटरवल में इक्वल चेंज, तो किसका ग्राफ होगा ये, ऑब्वियसली किसका ग्राफ होगा, यूनिफॉर्मली एक्सिलरेटेड मोशन। क्यों, एक्सिलरेशन तो हो रहा है, बट कैसा एक्सिलरेशन हो रहा है, यूनिफॉर्म एक्सिलरेशन। एक्सिलरेशन क्यों हो रहा है, एक्सिलरेशन क्योंकि यहां पे वेलोसिटी चेंज हो रहा है,
ठीक है, यूनिफॉर्मली एक्सिलरेटेड मोशन और यूनिफॉर्म एक्सिलरेशन. अब प्लॉट करते हैं, जीरो जीरो तो ऐसे ही प्लॉट होता है ना, ये 1.2 है ना, पॉइंट देखते जाइए, 1 है एक्स पे और 2 है वाई पे, ये हो गया 1.2, 2 है एक्स पे 4 है वाई पे, ये 2.4, 3 है एक्स पे 6 है वाई पे 3.6, 4 है एक्स पे 8 है वाई पे 4.8, 5 है एक्स पे वाई पे 10 5.10, एक्स पे 6 है वाई पे 12. तो अगर सबको ज्वाइन करेंगे तो स्ट्रेट लाइन आ रहा है. सो हम लोग को क्या समझ में आता है, द ग्राफ, कौन सा ग्राफ, वेलोसिटी टाइम ग्राफ, कोई सा भी नहीं, स्पेशल ग्राफ है. ये ग्राफ का नाम क्या है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ. ठीक है, कौन सा ग्राफ, वेलोसिटी टाइम ग्राफ ऑफ अ बॉडी मूविंग विथ यूनिफॉर्म एक्सिलरेशन. है ना, यूनिफॉर्म एक्सिलरेशन इज अ स्ट्रेट लाइन. है ना, इज अ स्ट्रेट लाइन. क्लियर है, स्ट्रेट लाइन, बट द स्ट्रेट लाइन इज नॉट पैरेलल टू द एक्स एक्सिस, इट इज अ स्ट्रेट लाइन पासिंग थ्रू द ओरिजिन. इट मे नॉट ऑल्सो पास थ्रू द ओरिजिन, है ना, बट इट विल बी अ स्ट्रेट लाइन दैट विल बी इंक्लाइंड विथ सम एंगल टू द एक्स एक्सिस. ये कुछ एंगल बनाएगा, है ना, ठीक है, कुछ एंगल बनाएगा. क्लियर है, ठीक है, चलिए. नाउ डू वी रिमेंबर द फॉर्मूला ऑफ द स्लोप दैट वी लर्नड इन द प्रीवियस क्लास. Slope of any graph, slope of any graph is equal to, है ना, change in y divided by change in x, है ना. तो हम कोई भी दो पॉइंट, ये ग्राफ है मेरे पास, हम इसके ऊपर कोई भी पॉइंट ले रहे हैं, ये है मेरा ए और ये मेरा बी, ये सी, ये डी और ये ई, हम कोई भी पॉइंट ले रहे हैं, ठीक है, हम ले रहे हैं ये 3.6 है और ये 2.4 है. तो हम जानते हैं ना पहला वाला क्या होता है, एक्स, तो हम इसको लिख रहे हैं एक्स टू वाई टू, इसको लिख रहे हैं एक्स वन वाई वन, ठीक है. तो स्लोप हम निकाल रहे हैं, स्लोप है ना, क्लियर है, स्लोप, चेंज इन वाई, चेंज इन वाई मतलब वाई टू माइनस वाई वन, चेंज इन एक्स मतलब एक्स टू माइनस एक्स वन. तो वाई टू कितना है, वाई टू है 6, तो 6 माइनस वाई वन कितना है 4, 6 माइनस 4, एक्स टू कितना है 3, एक्स वन कितना है 2, 6 माइनस 4 2, 2 बाई 1 2, स्लोप कितना आ गया 2. क्लियर है, स्लोप का कोई यूनिट नहीं होता है, ठीक है, स्लोप का कोई यूनिट नहीं होता है. ओके, अब आ जाते हैं, ठीक है, किसी दूसरे पॉइंट से निकालते हैं स्लोप, है ना. स्लोप जब हम लोग बताते हैं और हमारे माइंड में यह आता है सीढ़ी, स्लोप सीढ़ी है ना, वही आता है स्लोप. तो यहां पे भी देखिए, अब सीढ़ी का ही वैल्यू निकालना, देखिए यहां से ये है मेरा, ये क्या है वाई टू माइनस वाई वन, और ये क्या है, ये है एक्स टू माइनस एक्स वन. कैसे हो गया ये ऐसे, ये एक्स टू माइनस एक्स वन, देखिए ये पॉइंट जो है ना, ये पॉइंट इस पे ये कितना है, ये है एक्स वन, यहां से यहां तक कितना है ये एक्स वन, और ये यहां से यहां तक कितना है, ये है एक्स टू. सो ये रेड वाला यहां से यहां तक है एक्स टू, और ये यहां से यहां तक है, तो ये निकालना हो अगर हमको, है ना, अगर हमको ये निकालना हो तो क्या करेंगे, ये माइनस ये करेंगे ना, ठीक है, तो ये निकल जाएगा, क्लियर है, ये माइनस ये करेंगे ना, क्लियर, येलो माइनस रेड, तो ये निकल जाएगा ना.
तो बस इसीलिए तो उसका नाम क्या हो गया, इसीलिए तो उसका नाम हो गया एक्स टू माइनस एक्स वन। और ये वाई टू माइनस वाई वन कैसे, यहां से यहां तक ये जो डिस्टेंस है ये क्या है, यह वाई टू, और यहां से यहां तक कितना है, यह वाई वन। सो ये क्या होगा, वाई टू माइनस वाई वन है ना, यहाँ वर्टिकल डिस्टेंस। ठीक है, समझ में आ रही है बात। तो ये स्लोप निकालने का तरीका, अगर आप किसी भी पॉइंट के बीच में निकालना चाहे तो आप निकाल सकते हैं। जैसे यहाँ पे 5,10 है, तो क्या करेंगे, स्लोप का फॉर्मूला 2 आया था ना, याद रखिएगा, यहाँ भी वही आएगा। देखते हैं, 10 माइनस 8 डिवाइड बाई 5 माइनस 4, देखिए वही आया। ठीक है, क्लियर है, डन, समझ में आ गई बात। ओके, तो बात ये है कि स्लोप वेलोसिटी ग्राफ का निकाल लिए हम। ये वेलोसिटी ग्राफ है ना, कौन सा ग्राफ है, वेलोसिटी और एक्स एक्सिस पे टाइम। तो ये ग्राफ कौन सा है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ। ठीक है, समझ रही है, आ रही है बात। अभी हम अभी देखे थे एक्सिलरेशन का फॉर्मूला क्या है, चेंज इन वेलोसिटी बाय चेंज इन टाइम, टाइम टेकन और चेंज इन टाइम एक ही बात है ना। ओके, तो ये हो गया हमारा एक्सीलरेशन का फॉर्मूला। और जब हम स्लोप निकाले तो स्लोप का फॉर्मूला देखिए, हम वाई टू माइनस वाई वन जो कर रहे, तो ये क्या है, 10 और 8 क्या है, एक्चुअली में क्या है, वेलोसिटी है ना। तो अगर हम ये दोनों पॉइंट के बीच का स्लोप निकाल रहे हैं, तो हम ये दोनों पॉइंट के बीच का एक्सिलरेशन निकाल रहे हैं क्या, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, 10 माइनस 8, 10 यहाँ वेलोसिटी, 8 भी वेलोसिटी है, तो 10 माइनस 8 क्या है, चेंज इन वेलोसिटी। 5 माइनस 4 क्या है, 5 टाइम है, 4 भी टाइम है, तो क्या चेंज इन वेलोसिटी बाय चेंज इन टाइम हुआ क्या। स्लोप ऑफ वेलोसिटी टाइम ग्राफ जब हम निकाल रहे हैं, तो हम एक्चुअली क्या निकाल रहे हैं, चेंज इन वेलोसिटी बाय चेंज इन टाइम। तो क्या स्लोप इज इक्वल टू एक्सिलरेशन हो जाएगा, जी हाँ। तो स्लोप ऑफ वेलोसिटी टाइम ग्राफ, स्लोप ऑफ वेलोसिटी टाइम ग्राफ इज इक्वल टू एक्सिलरेशन। तो अगर आपको ग्राफ दिया हुआ है वेलोसिटी टाइम ग्राफ, कोई ऐसा ऐसा नहीं ना, डिस्टेंस टाइम ग्राफ का स्लोप एक्सिलरेशन नहीं देता है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ का ही स्लोप एक्सिलरेशन देगा। तो अगर हमको एक्सिलरेशन निकालना और ग्राफ दिया हुआ है, तो हम क्या करेंगे, सीधा सीधी वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप निकाल देंगे, एक्सिलरेशन हो जाएगा। क्लियर हो गई बात, तो बस इतना ही तो करना है ना, एक्सिलरेशन निकल जाएगा। ठीक है, तो ये बात को याद रखना है, स्लोप ऑफ वेलोसिटी टाइम ग्राफ क्या देता है, एक्सिलरेशन। ठीक है, स्लोप ऑफ वेलोसिटी टाइम ग्राफ गिव्स अस एक्सिलरेशन। ठीक है, अब आगे आते हैं, एरिया है ना, एरिया। तो ये याद रखिए, एरिया अंडर अ वेलोसिटी टाइम ग्राफ गिव्स अस डिस्प्लेसमेंट, क्या देता है, डिस्प्लेसमेंट। एरिया अंडर द वेलोसिटी टाइम ग्राफ गिव्स अस डिस्प्लेसमेंट है ना। तो अगर मेरे को ये पॉइंट मेरा ए है और ये पॉइंट मेरा बी है ना, मेरा व्हीकल जो है ना, ये क्या है, ये वेलोसिटी, और ये क्या है, ये है टाइम। तो मेरा व्हीकल ए से बी मूव किया है, यहां पे कोऑर्डिनेट क्या था, 0,0, वाई पे क्या है, वेलोसिटी है ना, है ना। तो वेलोसिटी भी 0 है, टाइम भी 0 है, ठीक है, अभी 0,0 है। और यहां पे क्या है कि 6,12 है ना, तो मेरा टाइम कितना है, टाइम इक्वल टू 6 एंड वेलोसिटी इक्वल टू 12 मीटर पर सेकेंड,
सेकंड है, टाइम को मान लेते हैं सेकंड में, वेलोसिटी मीटर पर सेकंड में, ठीक है। तो अभी एरिया अंडर द ग्राफ क्या, तो एरिया ये लाइन यहां से यहां तक है ना, तो इसके अंडर का एरिया मतलब यहां से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे और ये इसके अंदर का एरिया होगा। अगर हमको ए से बी तक का डिस्प्लेसमेंट निकालना है तो हमारा एरिया क्या होगा, ये होगा ये, समझ में आ गई बात, ये पूरा एरिया होगा, एरिया अंडर द लॉज टाइम ग्राफ। अगर मेरा हमको सिर्फ यहां तक निकालना होता, अगर हमको ना सिर्फ इस पॉइंट तक निकालना होता कि ए से लेके ये पॉइंट तक कितना होगा, तो हम यहां से परपेंडिकुलर ड्रॉ करते और मेरा आंसर क्या होता, ये है डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम ए टू सी। तो एरिया अंडर द ए टू सी ग्राफ हमको क्या देगा, डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम ए टू सी। एरिया अंडर ए टू बी ग्राफ क्या देगा, डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम ए टू बी। क्लियर है, क्लियर हो गई बात, क्लियर है। हमको अभी ए टू बी के अंदर का डिस्प्लेसमेंट निकालना है, तो हम कैसे निकालेंगे वो देखते हैं, ठीक है। ये निकालना है, ठीक है। तो चलिए आपको ये दिख रहा है ना, ये क्या है, ये एंगल कितना है 90 डिग्री, है ना 90 डिग्री। ओके, ये जो परपेंडिकुलर हम बनाए हैं, ये पॉइंट कितना है, ये 6 है ना, मतलब यहां से यहां तक ये डिस्टेंस कितना है 6। कैसे पता चला 6, क्योंकि एक्स कोऑर्डिनेट क्या है इसका 6। अगर हमको 6,12 पे पहुंचना है तो हम कैसे चलते हैं, 0 से स्टार्ट करते हैं, पहले 6 हॉरिजॉन्टल चलते हैं और फिर 12 वर्टिकल चलते हैं। तो हॉरिजॉन्टल ये 6 हो गया, ये कितना होगा, ये होगा 12। क्या आपको ये जो है एक राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है, तो एरिया ऑफ राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है, हाफ इंटू बेस, बेस कितना है 6, 12, सो 2 6 12, तो हो गया कितना 6 6 36, ठीक है। अभी 36 मीटर स्क्वायर की सेंटीमीटर स्क्वायर क्या होगा, तो देखते हैं एक बार, हाफ 6 क्या था, 6 मेरा टाइम था ना, तो 6 का यूनिट क्या होगा सेकंड, और 12 क्या था, वेलोसिटी, y वेलोसिटी है ना, तो यूनिट होगा मीटर पर सेकंड, सेकंड सेकंड कटा, क्लियर है। 2 का तो कोई यूनिट नहीं होता, तो मतलब ये जो निकला वो 36 मीटर्स निकला। तो ये भी प्रूफ करता है कि जो देता है ऐसे कर एरिया निकाल के वो डिस्प्लेसमेंट देता है, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट का यूनिट क्या होता है, मीटर, ठीक है। तो देयर आर टू थिंग्स व्हिच आर वेलोसिटी टाइम ग्राफ गिव्स अस, ठीक है, दो चीजें क्या देता है वो, पहला याद रख लेना है, ये स्लोप ऑफ वेलोसिटी टाइम ग्राफ, स्लोप ऑफ वेलोसिटी टाइम ग्राफ गिव्स अस व्हाट, गिव्स अस एक्सीलरेशन, है ना, एंड एरिया अंडर अ वेलोसिटी टाइम ग्राफ गिव्स अस डिस्प्लेसमेंट, है ना, क्या देता है, डिस्प्लेसमेंट देता है, बस इतनी सी बात थी, क्लियर है ना, डिस्प्लेसमेंट कवर्ड बाय द बॉडी एंड स्लोप गिव्स एक्सीलरेशन, सो इज इट क्लियर, ठीक है, बस इतना तो है, आगे बढ़े, ठीक है। ना अलग अलग टाइप का वेलोसिटी टाइम ग्राफ देखते हैं, है ना, क्या क्या टाइप का वेलोसिटी टाइम ग्राफ हो सकता है। हम लोग यहाँ पे ये हम इसको मान रहे हैं, क्या ये मेरा ओरिजिन है, ये मेरा वेलोसिटी है, और ये मेरा टाइम है ना, ये मेरा वेलोसिटी और ये मेरा टाइम है। तो हम यहाँ पे लेते हैं टाइम 0 पे लेते हैं, यहाँ पे लेते हैं 2, यहाँ पे लेते हैं 4, यहाँ 6, यहाँ 8, है ना, यहाँ 10, है ना। अब हम बोल रहे हैं बॉडी मेरा रेस्ट पे है,
तो जब बॉडी रेस्ट होता है, रेस्ट पे होता है, तो टाइम तो चलिए बढ़ रहा है, क्या उसका वेलोसिटी बढ़ता है क्या? वेलोसिटी तो सेम रहता है ना, बॉडी रेस्ट पे है और कितना रहता है वो, है ना? तो बॉडी रेस्ट पे रहेगा तो उसका वेलोसिटी टाइम ग्राफ क्या होगा? बॉडी रेस्ट पे होगा तो उसका वेलोसिटी टाइम ग्राफ क्या होगा? सो बॉडी रेस्ट पे होगा तो उसका वेलोसिटी टाइम ग्राफ नहीं होगा, उसका कोई वेलोसिटी ही नहीं है, ठीक है? क्लियर है, समझ में आ रही बात? उसका कोई वेलोसिटी नहीं है, टाइम जीरो पे है ना, उसका वेलोसिटी मान लीजिए 2 मीटर पर सेकेंड था, है ना? तो बॉडी रेस्ट पे कहलाएगा क्या? क्योंकि वो तो मूव कर रहा है ना ऑलरेडी। क्लियर है, समझ में आ रही है बात? तो बॉडी एट रेस्ट पे वेलोसिटी टाइम ग्राफ हम लोग नहीं बना सकते, बिकॉज अगर बॉडी रेस्ट पे है तो उसका वेलोसिटी होगा ही नहीं, उसका वेलोसिटी क्या होगा? जीरो। क्लियर है, समझ में आ गई बात? ओके। बॉडी विद यूनिफॉर्म एक्सीलरेशन, अगर बॉडी एक यूनिफॉर्म एक्सीलरेशन से जा रहा है तो उसका वेलोसिटी टाइम ग्राफ कैसे होना चाहिए? यूनिफॉर्म एक्सीलरेशन मतलब इक्वल चेंजेस ऑफ वेलोसिटी इन इक्वल टाइम इंटरवल, है ना? तो टाइम है, वेलोसिटी है, 0, 2, 1, 4, 2, 6, है ना? इक्वल टाइम इंटरवल, इक्वल चेंजेस, है ना? तो ये मेरा ओरिजिन है ना, ये 1, ये 2 और ये 3, है ना? टाइम है ये, ये क्या है मेरा? टाइम है, ये 0, और ये क्या है? वेलोसिटी, है ना, वाई एक्सिस पे। तो यहाँ पे 0 है ना, एक्स मेरा 0 था, वेलोसिटी उस टाइम 2 था, जब मेरा टाइम 0 है तो वेलोसिटी कितना था? 2। हम इसको ले लेते हैं, ये ले लेते हैं 2, ये लेते हैं 4, ये लेते हैं 6, ठीक है? तो 2 0 कहाँ से प्लॉट करेंगे? ऐसे प्लॉट करेंगे, हम बोले थे ना कि हमेशा ओरिजिन से पास नहीं करेगा। तो यहाँ पे भी देखिए, जब टाइम 0 था तो मेरा वेलोसिटी 2 है। अब इसका मतलब टाइम 0 मतलब हम बताए थे आपको कि टाइम 0 का मतलब टाइम रुका हुआ नहीं है, टाइम 0 तो हो ही नहीं सकता। इट्स दैट कि हम अपना कंसिडरेशन, गाड़ी कहीं और से चली आ रही होगी, हम जब देखना चालू किए उस टाइम का टाइम से स्टार्ट कर, हम स्टॉपवॉच चालू किए अपना, ठीक है? तो उस टाइम मेरे स्टॉपवॉच में 0 था, तब उसका वेलोसिटी कितना था? 2, ठीक है? अब जब 1 पे पहुंचा तो 4 हुआ, तो मेरा पहला पॉइंट तो ये है, दूसरा पॉइंट 1 पे पहुंचा तो 4, 2 पे पहुंचा तो 6। तो देखिए लाइन कैसा बनेगा, है ना, स्ट्रेट लाइन। सो अगर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है तो कैसा बनेगा? स्ट्रेट लाइन इंक्लाइंड विथ सम एंगल टू द एक्स एक्सिस, है ना, स्ट्रेट लाइन, ठीक है? समझ में आ गई बात? क्लियर है, ओके। नेक्स्ट रिटार्डेशन, रिटार्डेशन का मतलब यूनिफॉर्म है, रिटार्डेशन भी कैसा है? यूनिफॉर्म है, मेरा टाइम है ना, मेरा वेलोसिटी है, टाइम 0, 1, 2, 3, 4, जब मान लेते चलिए ना, मेरा वेलोसिटी जब ये गाड़ी चलना चालू हुआ, जब मैं देखना चालू हुआ, है ना, गाड़ी उधर से आ रही थी, मैं देखना चालू हुआ तो इसका स्पीड था 10, है ना? अभी जब मैं देखा तो कितना हो गया? 8, फिर कितना हो गया अगला में? 6, फिर कितना हो गया? 4, फिर कितना हो गया? 2। तो हम यहाँ पे प्लॉट कर लेते हैं, ये कितना है? 0, ये है 1, ये है 2, ये है 3, ये है 4, 5, ये है 6, ये है टाइम, है ना? ये क्या मेरा? टाइम। अब इधर देखते हैं, ये क्या है मेरा? 0 था, ये है मेरा मान लेते हैं 2, ये 4, 6, 8, ये 10, ये क्या है इधर? वेलोसिटी। क्लियर हो रही है बात, है ना? क्लियर है यहां तक? ओके, हमको प्लॉट करना है, जब टाइम 0 था तो वेलोसिटी कितना था? 10। तो ऐसे ही प्लॉट करेंगे ना, 10। जब टाइम 1 हुआ तो वेलोसिटी कितना? 8। तो एक्स पे 8 और वाई पे, एक्स पे 1 और वाई पे 8, ये हुआ एक्स 2 वाई 6, एक्स 3 वाई 4, एक्स 4 वाई 2। क्लियर है, देखिए ग्राफ कैसा बन रहा है, ग्राफ बन रहा है स्ट्रेट लाइन बट नीचे आ रहा है ना? तो ये कब होता है?
व्हेनेवर वी अप्लाई द ब्रेक्स, जब आप ब्रेक अप्लाई करते हैं आपका साइकिल 10 मीटर पर सेकंड से जा रहा था, घटते जा रहा घटते जा रहा, अल्टीमेटली क्या होगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे जब जुड़ेगा तो ये कितना होगा, जीरो, तो मतलब ये ऑटोमेटिकली आपका स्टॉप हो गया। और इतना टाइम लगता है ना आपको, आप तुरंत ब्रेक मारते हैं तुरंत ही ना रुकता, थोड़ा देर बाद रुकता, तो ये स्टॉपिंग टाइम है ना, ये स्टॉपिंग टाइम है। क्लियर है, समझ में आ गई बात? तो दिस इज रिटार्डेशन। रिटार्डेशन क्यों, क्योंकि पहले 10 था उसके बाद 8 हुआ, तो 10 इनिशियल था 8 फाइनल था, कितना चेंज हुआ, -2 फाइनल माइनस इनिशियल। क्लियर है बात, रिटार्डेशन है ना, यूनिफॉर्म रिटार्डेशन लिखे, ठीक है, समझ में आया। तो इसी तरह बॉडी विथ एक्सिलरेशन एंड देन रिटार्डेशन, मतलब है ना यूनिफॉर्म एक्सिलरेशन बोल देते हैं, यूनिफॉर्म एक्सिलरेशन एंड देन यूनिफॉर्म रिटार्डेशन। तो पहले बॉडी एक्सिलरेट किया, पहले स्पीड बढ़ा टाइम के साथ, फिर घटने लगा, तो जैसे यूनिफॉर्म हो रहा है तो स्ट्रेट लाइन जा रहा है जा रहा है जा रहा है ना, अब क्या हो रहा है, घटने लगा, ब्रेक मार दिया, समझ में आ रही है बात? तो ये हो गया मेरा एक्सिलरेशन, कैसा एक्सिलरेशन, यूनिफॉर्म एक्सिलरेशन, और फिर क्या होगा ये रिटार्डेशन। हमेशा ब्रेक मारना ही जरूरी नहीं होता ना, कभी कभी क्या स्पीड कम भी करते हैं, है ना, जब ट्रैफिक आ जाती है तो आपको स्पीड करना होता है, आप मान लीजिए आप हाईवे पे जा रहे हैं, यू आर ट्रैवलिंग विद 60 मीटर पर सेकंड, देन यू कम टू वन रोड विच इज वेरी कंजेस्टेड, है ना, वहां बहुत ट्रैफिक है, तो यू कीप योर स्पीड स्लो, तो 20 मीटर पर सेकंड पे आ गए, तो दैट इज ऑल्सो रिटार्डेशन, है ना, क्लियर है ना, यू आर इंक्रीजिंग योर स्पीड, है ना, आप उसको 60 से 80 कर रहे थे, 80 से 100 कर रहे थे, देन यू स्टार्ट डिक्रीजिंग यूनिफॉर्मली, है ना, क्लियर है। अभी नॉन यूनिफॉर्म एक्सिलरेशन, तो नॉन यूनिफॉर्म एक्सिलरेशन जब होगा तो ऑब्वियसली स्ट्रेट लाइन नहीं आएगा ना, क्योंकि यहाँ टाइम दिया हुआ है, 0, 1, 2, 3 है ना, पहले इसका मान लेते 2 था, फिर 8 हो गया, फिर 16 हो गया, फिर 20 हो गया, ठीक है, तो नॉन यूनिफॉर्म है ना, नॉन यूनिफॉर्म है, तो यहाँ पे हम इसको मानते हैं 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, क्लियर है, 20 हम ज़्यादा ले लिए, इतना स्पेस है नहीं हमारे पास, ठीक है, 0, ये 1, ये 2, ये 3, ये 4, इस तरह, जब जब टाइम 0 था तो वेलोसिटी कितना था, 2, ठीक है, यहां से स्टार्ट किया, 1 पे पहुंचा तो कितना हो गया, 8, 2 पे कितना हो गया, 16, है ना, ठीक है, तो वही बात है, ये जो है ना ये थोड़ा नॉन यूनिफॉर्म बनेगा, है ना, ये जो ग्राफ है ये नॉन यूनिफॉर्म बनेगा, इट विल नॉट बी एबल टू जॉइन विद द स्ट्रेट लाइन, है ना, एक स्ट्रेट लाइन से हम लोग ये दोनों को जोड़ सकते हैं, इसी स्ट्रेट लाइन में ये आएगा जरूरी नहीं है, ठीक है, तो ये ग्राफ किसी भी शेप का बन सकता है, ये ऐसा बन सकता है, ये ऐसा बन सकता है, क्लियर है, समझ में आ रही है बात? तो नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का अगर वेलोसिटी टाइम ग्राफ बनाएंगे तो वो स्ट्रेट लाइन नहीं होगा, क्लियर है, ठीक है, क्लियर, डन, ठीक है। तो अब क्या कर रहे हैं, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, तो और फिर रेस्ट पे आ गया, तो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन हो रहा है मतलब स्पीड चेंज हो रहा है, हर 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 टाइम में स्पीड इक्वली चेंज हो रहा है, उस पर रिटार्डेशन होने लगता है, रिटार्डेशन अल्टीमेटली एट रेस्ट, रेस्ट पे जब आएगा तो मतलब इसको यहाँ पे मीट करना होगा, क्योंकि जब रेस्ट है मतलब उस टाइम पे वेलोसिटी क्या है, जीरो, वेलोसिटी मतलब y इक्वल टू जीरो, और एक्स एक्सिस पे मीट उसको करना पड़ेगा, तो बस यही है कि यूनिफॉर्म एक्सिलरेशन देन रिटार्डेशन एंड देन हियर एट रेस्ट, इज इट क्लियर, ठीक है, हम लोग ये समझ गए ना, द स्लोप ऑफ वेलोसिटी टाइम ग्राफ गिव्स अस एक्सिलरेशन,
एंड एरिया अंडर द लास्ट टाइम ग्राफ गिव्स अस डिस्प्लेसमेंट. याद रहेगा ये, ठीक है. उसी तरह एक बार रिवाइज कर लेते हैं. स्लोप ऑफ डिस्टेंस टाइम ग्राफ क्या देता था? स्लोप ऑफ डिस्टेंस टाइम ग्राफ क्या देता था? स्पीड, है ना. स्लोप ऑफ डिस्टेंस टाइम ग्राफ क्या देता था? स्पीड. किसका ग्राफ? डिस्टेंस टाइम ग्राफ. उसी तरह स्लोप ऑफ डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ क्या देता था? स्लोप ऑफ डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ, स्लोप ऑफ डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ देता था वेलोसिटी. इज इट क्लियर? ठीक है, आगे बढ़े. ठीक, सो अब हम लोग आते हैं डेरिवेशन पे, है ना. तीन इक्वेशन डिराइव करना है. तो पहला इक्वेशन है v इक्वल टू यू प्लस ए टी, है ना. ये है फाइनल वेलोसिटी इक्वल टू इनिशियल वेलोसिटी प्लस एक्सिलरेशन इनटू टाइम टेकन. ये निकालते कैसे हैं वो देखते हैं. तो हम क्या करते हैं, लेट अ बॉडी बी ट्रैवलिंग विथ, है ना, विथ अ वेलोसिटी. यहां से हम स्टार्ट कर रहे हैं. लेट अ बॉडी बी ट्रैवलिंग एट पॉइंट ए विथ अ वेलोसिटी यू. तो वेलोसिटी हम लोग कौन से पे लेते हैं? वाई एक्सिस पे, है ना. ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ है, तो ये मेरा होगा वेलोसिटी और ये होगा मेरा टाइम एक्सिस. क्लियर है? ये कौन सा एक्सिस है? ये है टाइम. तो हम यहां लिख लेते हैं पहले जो लिखना है आपको. लेट लेट अ बॉडी एट ए बी ट्रैवलिंग विद वेलोसिटी, है ना, विथ वेलोसिटी यू एट टी वन टाइम, है ना. वो जब यू पे था वेलोसिटी, तो टाइम कितना था? टी वन. लेट अ बॉडी बी रीचिंग इन बी ट्रैवलिंग विद वेलोसिटी. बॉडी जब बी पे रीच किया तो बॉडी वॉज ट्रैवलिंग विद वेलोसिटी वी एट टी टू. ठीक है, तो हम ये पॉइंट लेते हैं ए और ये पॉइंट लेते हैं बी. तो इस पॉइंट पे मेरा टाइम कितना है? मेरा टाइम है टी वन और वेलोसिटी कितना है? यू. इस पॉइंट पे मेरा टाइम कितना है? टी टू और वेलोसिटी कितना है? वी. क्लियर है? समझ में आ रही है बात? ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं. यहां से हम क्या करते हैं ना, परपेंडिकुलर बनाते हैं. ये कितना होगा? ये वाई कोऑर्डिनेट है ना इस पॉइंट का, तो वाई कोऑर्डिनेट कितना होगा? ये यू होगा. इस पॉइंट का भी ये हम बनाए परपेंडिकुलर. ये भी वाई कोऑर्डिनेट है, कितना होगा? ये वी होगा. ये क्या होगा? वी. ठीक है, ओके. आई नीड टू फाइंड स्लोप ऑफ लाइन ए बी, है ना. स्लोप ऑफ लाइन ए बी वेलोसिटी टाइम ग्राफ है ना. वेलोसिटी टाइम ग्राफ में हम लोग प्लॉट किए हैं ना. तो स्लोप ऑफ लाइन ए बी क्या हमको एक्सिलरेशन देता है क्या? एक्सेलरेशन देता है. ओके, स्लोप इक्वल टू क्या हो जाएगा?
एक्सीलरेशन. ओके, ऑल्सो यहां से यहां तक कितना है डिस्टेंस, एक्स कोऑर्डिनेट ये है टी वन. ठीक है, क्लियर है बात. ओके, यहां से यहां तक डिस्टेंस कितना है टी टू. ठीक है, कॉमन सेंस है, कॉमन सेंस. कॉमन सेंस क्या कि यहां से यहां तक डिस्टेंस है टी वन और यहां से यहां तक डिस्टेंस है टी टू, है ना. यहां से यहां तक डिस्टेंस है टी टू और यहां से यहां तक है टी वन. यहां से यहां तक है टी वन और यहां से यहां तक है टी टू. तो ये जो बचा हुआ रेड है वो क्या हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, हो जाएगा ये हो जाएगा टी टू माइनस टी वन, है ना. टी टू माइनस टी वन, यहां पे टाइम था टी वन, यहां पे टाइम था टी टू. अगर यहां पे 10:10 था, यहां पे 10:20 है, तो दोनों के बीच में कितना टाइम होगा, 10 मिनट. तो वही तो हम निकाल लिए टी टू माइनस टी वन, टाइम टेकन फॉर द बॉडी टू रीच फ्रॉम ए टू बी, है ना. टाइम टेकन फॉर द बॉडी टू रीच फ्रॉम ए टू बी, बॉडी वेन वॉज एट ए ट्रेवलिंग एट यू मीटर पर सेकेंड. जब वो बी पहुंचा तो उसका वेलोसिटी चेंज हो चुका था, वो हो चुका था बी वी मीटर पर सेकेंड. और यहां से यहां तक पहुंचने में उसको कितना टाइम लगा, टी टू माइनस टी वन. ठीक है, समझ में आ गई बात. तो स्लोप निकालते हैं. अब स्लोप का फॉर्मूला क्या होता है, स्लोप ऑफ लाइन ए बी, वाई टू माइनस वाई वन. तो ए बी में, बी में वाई टू कितना है वी, वाई वन कितना है यू, एक्स वन एक्स टू कितना है टी टू, ये कितना है टी वन. ठीक है, तो ये है मेरा वी माइनस यू बाई टी हो गया स्लोप ऑफ लाइन ए बी. तो ये हम इक्वेशन वन ले ले रहे हैं और ये हम क्या ले रहे हैं टू. टी टू माइनस टी वन इक्वल टू टी हुआ, ये समझ में आया ना. फ्रॉम वन एंड टू व्हाट वी गेट कि अरे एक्सीलरेशन इक्वल टू क्या हो गया, एक्सीलरेशन इक्वल टू वी माइनस यू बाई टी. तो बस यही तुमको डिराइव करना था, एक्सीलरेशन इक्वल टू वी माइनस यू बाई टी. तो इसको लिख कह सकते हैं ए इक्वल टू वी माइनस यू बाई टी. और क्या लिख सकते हैं, टी उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई होगा, ए टी इक्वल टू वी माइनस यू. और क्या लिख सकते हैं, ए टी प्लस यू इक्वल टू वी, वी इक्वल टू यू प्लस ए टी आ गया. ठीक है, यही तो डिराइव करना था. और ये फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन है. तो ये बताता क्या एक्चुअली कि अगर आपका बॉडी एक यू मीटर पर सेकंड से ट्रैवल कर रहा है और वो थोड़े देर बाद टी टाइम के बाद वी मीटर पर सेकंड से ट्रैवल करना पड़े, करने लगे, तो उसका निकालने का एक्सेलरेशन आप निकाल सकते हैं, है ना. उसको आप क्या कहें, बॉडी वॉज ट्रैवलिंग विथ यू एट टाइम टी वन, बॉडी वॉज ट्रैवलिंग एट वी एट टाइम टी टू, मतलब टी टाइम में ये यू से वी हो गया. तो अब इसका आप एक्सेलरेशन निकाल सकते हैं बाई यूजिंग फॉर्मूला वी इक्वल टू यू प्लस ए टी, है ना. तो दिस गिव्स रिलेशन बिटवीन फाइनल वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी, टाइम टेकन एंड एक्सीलरेशन. ठीक है, तो ये न्यूमेरिकल इस पे आएगा. तो आपको कोई एक चीज दिया रहेगा, कोई एक चीज निकालना होगा, तीन चीजें दी रहेंगी, है ना, तीन चीजें दी रहेंगी, कोई एक चीज निकालना है, हो जाएगा. ठीक है, तो यही है फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन. क्लियर हो गई बात. ठीक है, सो अब हम लोग डिराइव करते हैं सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन, है ना. क्या डिराइव करते हैं, सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन. तो वो सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन क्या है, वो है s इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, है ना. ये है मेरा सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन, s इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर.
तो इसके लिए हमको जानना ये जरूरी है कि जब भी हम वेलोसिटी टाइम ग्राफ प्लॉट करते हैं तो हम लोग को द एरिया अंडर द वेलोसिटी टाइम ग्राफ गिव्स अस व्हाट, गिव्स अस डिस्प्लेसमेंट। समझ में आ गई बात, क्या देता है? डिस्प्लेसमेंट। तो हम लोग अभी ना डिस्प्लेसमेंट निकालते हैं, बट ये बात को भूलना नहीं है कि डिस्प्लेसमेंट ऑफ अ बॉडी इज इक्वल टू डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय अ बॉडी। कब? व्हेन बॉडी इज ट्रेवलिंग इन अ स्ट्रेट पाथ, है ना? बॉडी इज ट्रेवलिंग इन अ स्ट्रेट पाथ, तो ये दोनों क्या होगा? इक्वल होता है, ठीक है? तो हम लोग यहां पे डिस्टेंस ट्रेवल निकाल रहे हैं, तो मतलब हमेशा ये फॉर्मूला वैलिड ओनली फॉर स्ट्रेट लाइन मोशन। इसके अलावा और किसी मोशन के लिए ये फॉर्मूला वैलिड नहीं है, वैलिड ओनली फॉर स्ट्रेट लाइन मोशन। इज इट क्लियर? है ना, ये फॉर्मूला वैलिड किसके लिए? केवल स्ट्रेट लाइन मोशन के लिए, ठीक है? तो डिराइव करते हैं, तो क्या मान लेते हैं कि लेट अ बॉडी बी एट पॉइंट ए। जब वो पॉइंट ए पे है तो उस टाइम टाइम टी वन है और वेलोसिटी यू है। यही बॉडी चला जाता है पॉइंट बी के ऊपर, है ना? कहां चला जाता है? पॉइंट बी के ऊपर, बी। तो इस टाइम टाइम है टी टू और वेलोसिटी हो जाता है इसका वी, ठीक है? टाइम है टी टू और वेलोसिटी क्या होता है? वी। तो हम लोग क्या करते हैं, परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं। यहां से ये बनाया परपेंडिकुलर, है ना? फिर यहां से ये बनाया, ये तो गलत हो गया, लाइन थोड़ा स्ट्रेट नहीं था, ठीक है? परपेंडिकुलर नहीं था, ये परपेंडिकुलर है ना, इस लाइन के क्रॉस आएंगे, ये परपेंडिकुलर है, ठीक है? ओके, क्लियर हो गई बात यहां तक? ओके, तो एरिया अंडर हमको निकालना, एरिया अंडर दिस ग्राफ, एरिया अंडर दिस ग्राफ मतलब एक्चुअली हमको निकालना क्या है, मैं एक बार कलर कर दे रहा हूं, ये एरिया निकालना, ये पूरा जो एरिया है ना ये निकालना है मेरे को, है ना? आई हैव टू फाइंड दिस होल एरिया, एरिया अंडर द ग्राफ, है ना? ये एरिया अंडर द ग्राफ निकालेंगे तो हमारा काम हो जाएगा। सो कैन वी डिवाइड दिस एरिया इनटू टू पार्ट्स? ये मेरा एक हो जाएगा राइट एंगल ट्रायंगल और ये हो जाएगा रेक्टेंगल। अब बोलेगा रेक्टेंगल कैसे, तो ध्यान से देखिए, इसका वाई कोऑर्डिनेट कितना है? यू। तो ये क्या होगा? वर्टिकल डिस्टेंस यू। ये पूरा ये कितना है, है ना? ये यहां से यहां तक, ये जो है ए बी, इसका नाम लेते हैं सी, इसका नाम लेते हैं डी और इसका नाम लेते हैं ई। तो BD कितना है टोटल? BD पता है कितना है? BD का वैल्यू है भी। ED कितना होगा? ED का वाई कोऑर्डिनेट और AC का वाई कोऑर्डिनेट सेम है ना, ये भी होगा U, ठीक है? अब CD कितना होगा सोचिए, तो CD यहां से यहां तक D का वैल्यू है ना, O से ओरिजिन से D का कोऑर्डिनेट कितना है? T2 है, तो यहां पे T2 हो गया, ओके। उसके बाद C का निकालते हैं, तो C का यहां से यहां तक होगा कितना होगा, ये होगा T1। तो CD कितना हो जाएगा? T2 माइनस T1। तो CD कितना हो जाएगा? CD हो जाएगा T2 माइनस T1। अभी CD जितना होगा उतना ही तो A भी होगा ना, तो ये रेक्टेंगल हुआ ना, अपोजिट साइड्स आर इक्वल एंड ऑल एंगल्स आर 90 डिग्री, है ना? तो ये रेक्टेंगल हुआ ना, ठीक है? तो यहाँ पे दो फिगर हो गया। तो हम लोग करेंगे क्या, हम लोग फॉर्मूला को डिराइव करते हैं, तो लिखेंगे एरिया, ये आपको लिखना है शुरू में कि लेट द बॉडी बी एट पॉइंट ए वेयर टाइम इज T1 एंड वेलोसिटी इज u, और b के भी बारे में, तो हम लोग वो तो लिख लिए। उसके बाद एरिया अंडर वेलोसिटी टाइम ग्राफ, है ना, इज इक्वल टू
एरिया ऑफ ट्राइंगल, विच ट्राइंगल, ए बी ई प्लस एरिया ऑफ रेक्टेंगल, एरिया ऑफ रेक्टेंगल ए ई डी सी, एरिया ऑफ रेक्टेंगल ए ई डी सी, ठीक है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल ए डी सी, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग राइट एंगल ट्राइंगल है तो उसका निकालेंगे एरिया, कैसे निकालेंगे, हाफ इंटू बेस, बेस कितना है ए ई, हाइट कितना है ना बी ई, ओके, प्लस रेक्टेंगल का है, कितना है लेंथ इज द ब्रेथ, तो लेंथ है ए ई, ब्रेथ है कितना ए सी ले लेते हैं, ठीक है, क्लियर हो गई बात। आगे ए ई का वैल्यू कितना है, ए ई का वैल्यू है टी टू माइनस टी वन, और ए ई का वैल्यू कित और बी है ना, बी मल्टीप्लाइड है, ए का वैल्यू तो कर लिया, अभी बी का करते हैं, बी का वैल्यू कितना है, बी ई, बी ई इज, देखिए बी ई यहां से यहां तक वी था, यहां से यू था, तो बी ई कितना होगा, बी ई होगा वी माइनस यू, है ना, तो ये होगा यहाँ पे वी माइनस यू प्लस ए कितना है, ए है अगेन टी टू माइनस टी वन, एसी कितना है U, ठीक है। तो हम लोग पिछले वाले में भी देखे थे कि T2 माइनस T1 को हम लोग क्या ले सकते हैं, T2 माइनस T1 को एक्चुअली टाइम इंटरवल है तो T ले लिए, V माइनस U प्लस T2 माइनस T1 को ले लिए T और हो गया T इंटू U, इतना क्लियर है, ओके। हम लोग अभी इसके पहला जो इक्वेशन डिराइव किए थे उसमें क्या देखे थे, उसमें देखे थे v माइनस यू इक्वल टू ए टी और v इक्वल टू यू प्लस ए टी, ठीक है, तो v माइनस यू इक्वल टू ए टी हुआ ना, तो यहाँ पे v माइनस यू के बदले क्या ए टी पुट कर सकते हैं, तो बस पुट करिए, तो t इंटू ए टी प्लस यू टी, तो क्या आ जाएगा, हाफ इंटू ए टी स्क्वायर प्लस यू टी, ये आ गया, ये किसके बराबर था, ये एरिया अंडर वेलोसिटी टाइम ग्राफ के, और एरिया अंडर वेलोसिटी टाइम ग्राफ और किसके बराबर होता है, डिस्प्लेसमेंट के, किसके, डिस्प्लेसमेंट के, और हम क्या बोले कि बॉडी स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल कर रहा है तो किसके बराबर होगा, डिस्टेंस के, सो एक्चुअली ये आ गया ना, डिस्टेंस इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, यही तो प्रूफ करना था, एस इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, समझ में आ गई बात, बस इतना सा था, ये डेरिवेशन क्लियर है, तो इसको एक बार अच्छे से देख लेना है, क्लियर है, हम लोग इसको इक्वेशन वन को यूज किए हैं यहाँ पे वी माइनस यू की जगह पे ए टी पुट किए, ठीक है, एरिया निकाल दिए हैं वेलोसिटी टाइम ग्राफ का, एरिया ऑफ ट्राइंगल प्लस एरिया ऑफ रेक्टेंगल, ठीक है। नेक्स्ट में आते हैं, थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन है वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इक्वल टू टू ए एस, है ना, तो यहां पे भी वही है, बॉडी इज एट ए ट्रैवलिंग विथ एट टाइम टी वन ट्रैवलिंग विथ यू एंड बॉडी इज एट पॉइंट बी टाइम टी टू ट्रैवलिंग विथ वी, ठीक है ना, परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, इसका वैल्यू होगा यू, परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, इस पूरे का वैल्यू होगा वी, नो डाउट्स, ठीक है, फिर उसके बाद ये ज्वाइन करेंगे, है ना, तो यहां भी हम लोग वही निकालना चाह रहे हैं, डिस्प्लेसमेंट ही, डिस्प्लेसमेंट एरिया अंडर द वेलोसिटी टाइम ग्राफ बट विद अ डिफरेंट मेथड, यहां भी वही करेंगे, एरिया अंडर वेलोसिटी टाइम ग्राफ, है ना,
इज इक्वल टू, वहां पे ट्रायंगल और रेक्टेंगल में डिवाइड किए थे, यहां पे हम लोग नहीं करेंगे। हम लोग यहां पे ये जो ए बी सी डी दिख रहा है हमको, ए बी सी डी, ए बी सी डी का ट्रेपीजियम है, सो हम लोग डायरेक्ट ट्रेपीजियम का एरिया निकालेंगे, एरिया ऑफ ट्रेपीजियम ए बी सी डी। ठीक है, तो ट्रेपीजियम याद है क्या होता था, ट्रेपीजियम इज अ क्वाड्रिलेटरल इन विच वन पेयर ऑफ अपोजिट साइड इज पैरेलल, दिस इज पैरेलल टू दिस, है ना, बट वन साइड ऑफ वन पेयर ऑफ अपोजिट साइड इज नॉट पैरेलल। ठीक है, तो वन पेयर इज पैरेलल, अदर पेयर इज नॉट पैरेलल, ये होता है ट्रेपीजियम। ट्रेपीजियम को फॉलो एरिया अंडर वेलोसिटी ग्राफ हमको क्या देता है, डिस्प्लेसमेंट, और जब स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल कर रहा है तो डिस्टेंस। तो एरिया ऑफ ट्रेपीजियम क्या होता है, हाफ इंटू सम ऑफ पैरेलल साइड्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस बिटवीन देम, बिटवीन देम, है ना, समझ में आ गई बात, है ना। एरिया अंडर वेलोसिटी ग्राफ इज इक्वल टू डिस्टेंस ट्रेवल्ड, एंड डिस्टेंस ट्रेवल्ड इक्वल टू हाफ इंटू सम ऑफ पैरेलल साइड्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस बिटवीन देम, क्योंकि हम तो ये एरिया निकाल रहे हैं, है ना, ये ट्रेपीजियम का। ओके, इसको हम लेते हैं ई। तो सम ऑफ पैरेलल साइड, पैरेलल साइड कौन कौन है, एडी और बीसी पैरेलल है, एडी का वैल्यू है यू, तो ले लेते हैं यू, बीसी का वैल्यू है वी, तो ले लिए, दोनों के बीच परपेंडिकुलर डिस्टेंस, यू और वी के बीच में ये डिस्टेंस तो परपेंडिकुलर है ना, और ये कितना है, यहां पे था टाइम टी वन, यहां पे था टाइम टी टू, तो ये कितना होगा, टी टू माइनस टी वन, तो दोनों के बीच जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो कितना होगा, टी टू माइनस टी वन, और डिस्टेंस ट्रेवल को किससे लिखते हैं, एस से, क्लियर है, मैं इसको इधर कर रहा हूं। सो एस इक्वल टू क्या हो गया, हाफ इंटू यू प्लस वी इंटू टी टू माइनस टी वन, को क्या लिख सकते हैं, टी, क्लियर है। और अभी हम लोग फर्स्ट इक्वेशन प्रूफ किए थे ना, याद है ना, तो वहां पे लिखेंगे ये क्या था, वी इक्वल टू यू प्लस ए टी। तो इस इक्वेशन से हम लोग टी को निकाल लेंगे, टी को निकाल लेंगे तो यू को उधर लेके गए, है ना, और फिर ये आया, तो टी निकाल तो वी माइनस यू बाई ए इक्वल टू टी, यहां से हम लोग टी को निकाल लेंगे। अभी टी को हम लोग यहां पे सब्स्टिट्यूट करेंगे इसमें, तो एस क्या हो जाएगा, हाफ इंटू यू प्लस वी कैन ऑल्सो बी रिटन एज वी प्लस यू, और टी को क्या लिखेंगे, वी माइनस यू बाई ए। सो क्या आ गया हमको, एस इक्वल टू हाफ ए डिनोमिनेटर में इससे मल्टीप्लाई, ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी के फॉर्मूला में आ रहा है क्या, तो यहां लिख लेंगे वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर, फिर टू ए उधर है तो उधर लेके डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में लेके चले जाते हैं, हो जाएगा वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इक्वल टू टू ए एस, एंड दिस इज वॉट वी वॉन्टेड टू प्रूफ। ठीक है, तो यहां पे ये वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इक्वल टू टू ए एस जो आया, हमको किसके किसके बीच रिलेशन दे रहा है, हमको रिलेशन दे रहा है कि बॉडी जब यू वेलोसिटी से ट्रेवल कर रहा था, उसके बाद थोड़ी देर बाद वी वेलोसिटी से ट्रेवल करने लगा, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन बीच में उसका एक्सेलरेशन हुआ है, एक्सेलरेशन ए हुआ, और उत्तर देर में इतना डिस्टेंस ट्रेवल किया, कितना, एस। ठीक है, तो डिस्टेंस ट्रेवल्ड, एक्सेलरेशन, इनिशियल वेलोसिटी और फाइनल वेलोसिटी, ये सब चीजों को वो रिलेशन एक में बता रहा है। ठीक है, क्लियर है, तो एक बार हम लोग रिवाइज कर लेते हैं, वी इक्वल टू यू प्लस ए टी, एस इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, और वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इक्वल टू टू ए एस। तो यहां पे हमको क्या क्या है, वी है, यू है, ए है और टी है, यहां पे क्या है, एस है, यू है, ए है और टी है, यहां पे क्या है, वी है, यू है, ए है और एस है। ठीक है, समझ में आ रही है बात। ठीक है, तो यहां पे हमको वेलोसिटी है फाइनल, यह इनिशियल, ये है एक्सीलरेशन, ये है टाइम, है ना, ये है
डिस्टेंस, यह इनिशियल, यह एक्सीलरेशन, यह टाइम, ठीक है। डिस्टेंस, इनिशियल, एक्सीलरेशन और टाइम, यह है फाइनल वेलोसिटी, ये इनिशियल वेलोसिटी, ये एक्सीलरेशन, और ये डिस्टेंस। क्लियर हो गई बात? फाइनल, तो यहां पे हम लोग को हर तीन फॉर्मूला है हम लोग को अच्छे से देखना पड़ेगा न्यूमेरिकल में, कि हमको दिया हुआ क्या, हमेशा आपको कोई एक निकालना पड़ेगा, है ना। तो आपको तीन दिया रहेगा, कौन सा फॉर्मूला यूज करना है ये आपको जजमेंट करना होगा। एस यू ए टी वी यू ए एस, यहां पे टाइम नहीं है, देखिए यहां पे टाइम है, टाइम का रिलेशन विथ एस यू ए है, यहां पे वी यू ए और एस का रिलेशन है। क्लियर है, समझ में आ रही बात? तो बस यही तीन फॉर्मूला को यूज करना है, आगे बनाते जाना है, ठीक है। ठीक है, फिर मिलेंगे अगले बार विथ सम न्यूमेरिकल एंड वन मोर टॉपिक, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, ठीक है। थैंक यू।